So dear student, let us continue our lecture. See, we were discussing about quantum theory of light. Quantum theory, light का दो theory है. There are two important theories of light. One is your wave theory and another is your particle theory. Wave theory we have discussed that according to this theory light is an electromagnetic wave. ये electromagnetic wave से बना होता है, ठीक है. इट डज नॉट रिक्वायर एनी मीडियम फॉर इट्स प्रोपागेशन. इसके प्रोपागेशन के लिए, इसको आगे बढ़ने के लिए किसी मीडियम की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है. इसका स्पीड जो है इन वैक्यूम, एयर और वैक्यूम, even it can propagate through vacuum. Vacuum means the space or region free from air. जहाँ से पूरी तरह से एयर को रिमूव कर दिया जाए वो वैक्यूम है, तो उससे होकर भी ये लाइट ट्रेवल कर सकता है, ठीक है. एंड स्पीड ऑफ लाइट इन एयर और इन वैक्यूम इज 3 into 10 to the power 8 meter per second, which is very very high. We have studied all these things. Now in this topic we will discuss about second theory, particle theory of light. See, अकॉर्डिंग टू दिस पार्टिकल थ्योरी, इस थ्योरी के अनुसार लाइट जो है ये लाइट इज एन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव विच इज कंसिस्ट ऑफ, जो बना होता है काफ़ी छोटे छोटे पार्टिकल से, विच इज कंसिस्ट ऑफ वेरी टाइनी पार्टिकल, स्मॉल पार्टिकल, ठीक है. लेट अस टेक एन एग्जांपल. सी लाइक इन केमिस्ट्री यू माइट हैव स्टडीड दैट द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ एवरी सब्सटेंस, हर एक सब्सटेंस, हर एक पदार्थ सबसे छोटे पार्टिकल से बना होता है, दैट आर कॉल्ड एटम. इन बायोलॉजी यू माइट हैव स्टडीड दैट ऑल लिविंग सेल्स, वेदर इट इज प्लांट सेल और एनिमल, प्लांट और एनिमल बॉडी, ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स बॉडी इज मेड ऑफ स्मॉलेस्ट फंक्शनल यूनिट दैट इज कॉल्ड सेल. सेल से पूरा बॉडी बना होता, सेल से ऑर्गन, ऑर्गन से सेल से टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन से पूरा बॉडी बनता है. उसी तरह से लेट अस टेक एन एग्जांपल लाइक अ वॉल. किसी दीवार का सबसे छोटा यूनिट क्या है, विच व्हेन रिपीटेड अगेन एंड अगेन इट ओरिजिनेट द होल वॉल. पूरे दीवार को बनाता कौन, ब्रिक. स्मॉलेस्ट यूनिट ईंट है जिसके बार बार रिपीटेशन से वो दीवार बनता है, ठीक है. तो उसी तरह से इस अकॉर्डिंग टू पार्टिकल थ्योरी लाइट वेव जो है ये काफ़ी छोटे छोटे पार्टिकल से बना होता है, और इसी पार्टिकल को, इन्हीं पार्टिकल्स को इन केस ऑफ लाइट फोटोन कहा जाता है, ठीक है. लुक एट द बोर्ड. सी, ये जो दिस इज ए सोर्स ऑफ लाइट, ठीक है. लेट सपोज यू हैव अ बल्ब एंड इट इज एमिटिंग लाइट. तो ये जो है देखिए, ये आपका वेव के रूप में आगे प्रोपागेट करता है, बट ये वेव भी काफ़ी छोटे छोटे स्मॉल पार्टिकल से बना होता है, और दीज स्मॉल पार्टिकल ऑफ लाइट इज कॉल्ड फोटोन. तो यहाँ से ये फोटोन वर्ड आया, ठीक है. देखिए, अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी, पार्टिकल थ्योरी, वी आर डिस्कसिंग अबाउट पार्टिकल थ्योरी ऑफ लाइट. लाइट इज कॉम्पोज्ड ऑफ पार्टिकल. लाइट जो है माना जाता है ये काफ़ी छोटे छोटे पार्टिकल से बना होता है, कॉल्ड फोटोन्स, और इस स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ लाइट को फोटोन कहा जाता है, विच ट्रेवल इन स्ट्रेट लाइन एट वेरी हाई स्पीड. और ये फोटोन्स जो है वेव के रूप में, ये फोटोन्स काफ़ी स्पीड के साथ ये मूव करता, प्रोपागेट करता, ठीक है. नेक्स्ट है सी द फेनोमिनन ऑफ रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन. जैसे कि इंटरफेरेंस, इससे पहले वाले लेक्चर में हमने पढ़ा था इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन, ठीक है. जैसी घटनाओं को एक्सप्लेन करने के लिए, फिजिक्स के ऐसी घटनाओं को एक्सप्लेन करने के लिए इट इज नेसेसरी टू कंसिडर दैट लाइट इज मेड ऑफ वेव, ठीक है. इन दो घटनाओं को एक्सप्लेन करने के लिए लाइट को ये मानना पड़ता है कि वो वेव है, वेव से बना हुआ लाइट वेव है. बट देयर आर सम अदर फेनोमिनन इन फिजिक्स. फिजिक्स में कुछ और भी घटनाएं हैं जिनको एक्सप्लेन तभी किया जा सकता है यदि आप अगर लाइट को ये माने कि वो पार्टिकल से बना है. मीन्स इन दैट केस, in order to explain some other phenomenon we have to apply particle theory of light, ठीक है. See the phenomenon of reflection and refraction. We will discuss reflection. Reflection क्या होता है कि when light falls on a polished surface, let us suppose we have a mirror surface, let us suppose it is a mirror.
तो इस मिरर पे अगर रे ऑफ लाइट पड़े इस तरीके से तो क्या होता है, वो रिफ्लेक्ट हो जाता है, उसी मीडियम में वापस आता है आफ्टर स्ट्राइकिंग दिस मिरर सरफेस। तो दिस इज रिफ्लेक्शन। रिफ्रैक्शन वी विल डिस्कस लेटर ऑन। तो ये रिफ्लेक्शन की घटना को हम तभी एक्सप्लेन कर सकते हैं अगर लाइट को क्या माना जाए कि ये पार्टिकल से बना हुआ है। ठीक है, तो देयर आर सम फिनोमेनन व्हिच कैन बी एक्सप्लेन ओनली इफ लाइट इज थॉट टू बी मेड ऑफ पार्टिकल्स। लुक एट द बोर्ड। See, the phenomenon of reflection and refraction of light and casting of shadow of an object by light. लाइट के द्वारा किसी वस्तु का शैडो बनाना, उसकी परछाई का बनना, ठीक है, उसके साए का बनना, जब किसी ओपेक ऑब्जेक्ट को उसके रास्ते में रख दे, तो इस घटना को भी हम लोग एक्सप्लेन तभी कर सकते, कैन बी एक्सप्लेन ओनली इफ लाइट इज थॉट टू बी मेड ऑफ पार्टिकल। जब ये माना जाए कि लाइट किससे बना हुआ, स्मॉल पार्टिकल से बना हुआ, और लाइट के केस में इसी स्मॉलेस्ट पार्टिकल को फोटोन कहा जाता है। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट इज दैट दस एट द एंड अल्टीमेटली ये दोनों थ्योरी अपने अपनी जगह सही है। ठीक है, वंस अगेन सी इन ब्रीफ, इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन जैसी घटनाओं को एक्सप्लेन करने के लिए लाइट को हम लोगों को कंसिडर करना पड़ता है इज मेड ऑफ वेव। At the same time, in order to discuss the phenomenon of reflection, refraction, etc., or casting a shadow of an opaque object placed in the path of light, these all phenomena can be explained only if it is considered that light is made of particle. क्लियर? तो एट द एंड ये दोनों घटना अपनी अपनी जगह सही है। तो अंततः ये निष्कर्ष निकाला गया एट द एंड इट वाज कॉन्क्लूडेड दैट लाइट हैज डुअल नेचर। लाइट का दोहरा व्यवहार होता है। सम टाइम दिस लाइट विच इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एक्ट एज वेव एट some whereas sometimes this same light behave as particles also. See, thus it was concluded, ये निष्कर्ष निकाला गया that light has dual nature, double nature. Dual means double nature. It means that light exhibit, ये शो करता है phenomenon of both wave and particles. ये लाइट जो है वेव और पार्टिकल्स दोनों के दोनों को शो करता है, वेव एंड पार्टिकल दोनों के प्रॉपर्टी को शो करता है। कभी ये लाइट वेव की तरह बिहेव करेगा, कभी पार्टिकल्स की तरह। सो दिस इज कॉल्ड क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट। क्लियर?